हाय फ्रेंड्स, सैमसंग के सभी कीपैड मोबाइल को हार्ड रीसेट इजी इसका एक कोड होता है, जो ये कोड है ये ओपन। अगर इसको हार्ड रीसेट मारना है तो स्टार 27 67 स्टार 38 55 ये कोड है, और इसको लास्ट में हैश दबाओगे तो ये सारा आपका फ़ोन टोटली हार्ड रीसेट हो जाएगा, और इसमें लॉक वगैरह लगा होगा वो आपका हट जाएगा। ये रिस्टार्ट हुआ और ये आपका फ़ोन ओके। न्यू स्टार्टिंग सिम ऑप्शन नेक्स्ट सेलेक्ट सिम ओके। ये आपको फ़ोन हार्ड रीसेट हो चुका है। ओके, मेनू सेटिंग, अब अंदर से भी रीसेट का सेटिंग आ रहा है, ऑप्शन आ रहा है मास्टर रीसेटिंग। अगर यहाँ से करना चाहते हो, अगर यहाँ पे आपके कोई लॉक वगैरह लगा होता है तो उस कोड का यूज़ करें, और यहाँ का जो भी लॉक लगा होगा वो हट जाएगा, और आप यहाँ से रीसेट कर सकते हो फ़ोन को। ओके, थैंक यू।